हेलो दोस्तों, होम डिज़ाइन चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाया हूँ 31 फीट बाय 42 का होम प्लान, जिसमें 31 फीट चौड़ाई है और 42 फीट इसकी लंबाई है। आठ फीट का मेन गेट है। उसके बाद ये पोर्च हो गया आपका 9 फीट का। उसके बाद ये आपकी स्टेयर है 2 फीट 4 इंच की और 4 फीट 10 पूरी है। 3 फीट का दरवाज़ा है। यह हॉल है आपका 12 फीट बाई 8 फीट 6 इंच का। उसके बाद ये टॉयलेट है 6 फीट 6 इंच का और 3 फीट 6 इंच का। फिर किचन 9 फीट बाई 6 का। यहाँ तक 12 बाई 6 का है, 9 बाई 6 का। 11 बाई 6 फीट 11 फीट 6 इंच बाई 12 फीट का बेडरूम। इधर भी सेम वही है। किचन भी यही है जो ऊपर वाला है और टॉयलेट भी इतना ही है जो ऊपर वाला है और बेडरूम भी इतना ही है। मैंने रेंट के पर्पज़ से बनाया है। और जो विंडो है आपकी 4 फीट की है और ये साइड में 2 फीट जगह छोड़ी हुई है। इधर भी 2 फीट की जगह छोड़ी हुई है। फ्रेंड्स, तो बताइए कैसा लगा आपको हमारा ये प्लान। अगर आपको प्लान अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमें आप मेल कर सकते हैं। अगर आपको कोई ड्राइंग बनानी है तो हम आपको बना के देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।